हाँ लाइन में कर दो। या एक जगह इकट्ठा कर लो, एक जगह इकट्ठा कर लो। नहीं यहीं भर ली हूँ। हाँ हाँ लाइन पे कर दो, गाड़ी आएगी वाले पे। कौन से पे? लाइन पे कर दो। एक दो तो लाइफ बॉय साबुन मंगाइयो, ये सबके हाथ वाथ साफ कराने पड़ेंगे। बेटा लाइन पे गाड़ी आने वाली है, उस पर ठीक है, जल्दी करो। फिर पापा ना आए? आ रहे होंगे।